साथियों, आज हम माँ बेटी सोची कि क्यों ना झूला बनाई जाए, क्योंकि हमारे घर में बड़ी दीदी आने वाली हैं और उनके बच्चों को झूला बहुत ही पसंद है। फिर मम्मी बोली चलो झूला बनाई जाए। वैसे झूला झूलने के कुछ फायदे भी हैं, जैसे कि झूला झूलने से मन को खुशी मिलती है, जिससे व्यक्ति के मन की उदासी दूर होती है और व्यक्ति टेंशन फ्री हो जाता है। वैसे दीदी जब भी आती है तो ढेर सारी खुशियाँ लेकर आती है और साथ में किस्से भी। अब हमारी अमेजिंग झूला तैयार होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, ये लड़की बहुत मेहनत कर रही है, तो अभी इसकी वीडियो को लाइक करो। मैं तुम्हारी सारी दुख दूर कर दूंगी, ये मेरी वचन है। तो फाइनली साथियों, हमारी झूला तैयार हो चुकी है। तो आपको कैसी लगी कमेंट में बताएं।